छोटा स्कूल यूकेजी चिल्ड्रन, हाउ आर यू? सारे बेबीज़ कैसे हैं मेरे? यस, हमारे सारे बेबीज़ कैसे हैं? आज जो है हम बात करेंगे साउंड ऑफ आई, ई। इसकी जो साउंड है वो आई की क्या है? ई। पेज नंबर 17 एंड आपकी बुक का नाम है किड्स इंग्लिश, वर्कशीट किड्स इंग्लिश। यस, अभी हम लोग बात करेंगे ई साउंड की। तो इसमें हमें क्या करना है, देखो, जैसे ये एक वर्ड मैं बोल के दिखा रही हूँ, बिग, ब ई ग, बिग। साउंड से ही मैं बोल रही हूँ, लाइक ड ई ग, डिग, ह इट हिट। ई की साउंड पर आप ये कॉन्सेंट्रेट करेंगे। ई, आई सेज ई, ह इट हिट लाइक दिस, प इन अ पेन लाइक दिस। ओके, मैं आपको ये पिक्चर दिखा रही हूँ। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न न्यू वर्ड्स आई विद आई साउंड्स। विद आई की जो साउंड है उससे हम लोग आज हम न्यू वर्ड्स को लर्न करने वाले हैं। वाओ! when we read the particular sound word we have to focus on particular sound। यानी कि बिल्कुल मैंने अभी ये वाली बात बोली है कि आई साउंड, जो आई की साउंड है उस पर हमें कंसंट्रेट करना है। साउंड ऑफ आई कैन चेंज अकॉर्डिंग द कांस्टेंट फॉर, लाइक एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ, बिग। वही जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया, ब ई ग, बिग, इग। साउंड आपको सुनाई दे रही है आई की, सिर्फ आई की हम बात कर रहे हैं इस टाइम पे। तो आई सेज ई, साउंड इज ई, बिग। आई की साउंड आपको सुनाई दे रही है, क्लियर, बिग। लाइक डिग, ड ई ग, डिग। मैं साउंड से ही आपको करा रही हूँ सारा। द पेरेंट, यस ऑफ कोर्स दीज टू इंस्ट्रक्शंस आर फॉर द पेरेंट्स। The parent will continue the lesson in this manner only। आपको बिल्कुल इसी तरीके से कराना है। ओके, emphasize the I word, then read the word with mix the sounds। आपको प्लीज़ अपने बेबी के साथ में एक बारी इसका पूरा रिवीजन, मतलब एक बारी इनको रीड करेंगे वर्ड्स को, आई वर्ड्स को, और बिल्कुल इसी मैनर में थोड़ा सा जैसे मैंने बताया 2-4 वर्ड्स जिस तरीके से मैंने आपको बताए हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आपको आई वर्ड पे फोकस करते हुए, आई की साउंड पर फोकस करते हुए बेबी के साथ में उनको हेल्प करनी है। सो प्लीज़ डू इट एंड एन्जॉय दिस इज़ पेज नंबर 17। So let's do it and let's enjoy it. Why not?